से आपको फायदा क्या मिलता है कि बच्चे जो है स्टूडेंट्स जो है उनको प्रॉपर अटेंशन मिलता है, इंडिविजुअल अटेंशन जिसे हम कहते हैं वो बच्चे को मिलता है। बहुत टैलेंटेड है यहाँ के बच्चे, बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है। मैं तो बोलूँगी क्या कि जो बाहर के बच्चे हैं उनके मुकाबले यहाँ के बच्चों में ज़्यादा इंटेलिजेंस लेवल है। वी आर नॉट मेकिंग आवर चिल्ड्रन बुकवर्म, वी आर गिविंग देम प्रोजेक्ट बेस्ड टीचिंग, मेथड बेस्ड टीचिंग। इट्स नॉट अ स्कूल, इट्स मोर देन अ हेल्थ रिसोर्ट प्लेस। तालीमी निज़ाम की बेहतरी के लिए ज़रूरी है कि तालीमी इदारे जो है अपनी ज़िम्मेदारियाँ जो है बखूबी निभाए। नाज़रीन को बताना चाहेंगे कि ये बात आया है कि कामयाब तालिब इल्म के पीछे यकीनन उसातिज़ा साहिबान का हाथ होता है, एक कामयाब इदारे का हाथ होता है। नाज़रीन इस वक्त हम मौजूद हैं शुमाली कश्मीर ज़िला बारामूला के सिंहपुरा इलाके में, जहाँ पर हाल ही में दून इंटरनेशनल स्कूल ने अपनी एक नई ब्रांच जो है इस्टेब्लिश की। नाज़रीन इस स्कूल ने जो है हाल ही में स्टार्ट किए गए सेशन में कामयाबी जो है हासिल की है। मज़ीद हमारे साथ यहाँ की प्रिंसिपल साहिबा मौजूद हैं, इनसे जानेंगे कि ये जो स्कूल है यहाँ पे क्या कुछ नया मिलेगा और तालीमी हिसाब से जो है ये क्या कुछ तैयारियाँ कर रही है। मैम सबसे पहले जो है KNS में आपका वेलकम है। मैम बताइए, ये जो यहाँ पे दून इंटरनेशनल स्कूल ने जो ब्रांच खोली है तो क्या जो है इस स्कूल में जो है क्या नया देखने को मिलेगा और तालीमी हिसाब से जो है यहाँ पे क्या फैसिलिटीज है? फर्स्ट ऑफ ऑल गुड मॉर्निंग एवरीवन। Actually, why this school is so special? Because I have started according to the NEP. It's a new education policy. So I have guided my staff, which is very efficient and qualified, that we have to go according to the new education policy. We are not making our children bookworm. We are giving them project-based teaching, method-based teaching, play-based method teaching. So that is why I think this is the plus point of this school, that our students are getting whatever the parents demand is there, that's what we are providing them. Then, अगर co-curricular activities की बात करेंगे तो इस स्कूल में हमें क्या देखने को मिलेगा, तो क्या कुछ फैसिलिटीज यहाँ पर? सर in a month I am giving them minimum 5 to 6 co-curricular activities. That is too important for the children, for the growth, for the whole growth of the children. This way we can develop the whole personality of the child. So this is very important. Studies, okay, we are giving them. Academic part also is good, as well as curricular activities also we are giving. मैम डिजिटल एजुकेशन की अगर बात करेंगे तो डिजिटल एजुकेशन में जो है इंफ्रास्ट्रक्चर का एक अहम रोल है, तो इस स्कूल में जो है हमें क्या कुछ फैसिलिटीज डिजिटल एजुकेशन के हवाले से देखने को मिले? यस सर, वी हैव अ स्मार्ट क्लासेस इन ईच एंड एवरी क्लासरूम, सो वी आर गिविंग देम दैट क्लासेस आल्सो। वी हैव मेड अ शेड्यूल फॉर द स्मार्ट क्लासेस आल्सो फॉर ईच एंड एवरी स्टूडेंट, दे आर गोइंग एंड सिटिंग देयर एंड वॉचिंग, बिकॉज यू नो ऑडियो विजुअल एड्स they more effect than the oral teaching. So when the students are seeing ki what is going on in front of them, so I think that affects more than the way you teach them in the class. So that is why we are giving them smart classes also. That is too important also for the students. If we talk about the faculty members here, what is the difficult faculty from other institutions? Please brief us regarding. Yeah, actually, before taking them, before we have a proper demonstration classes, we have refined staff members. This is not way. This is not like that. Okay, we have some teacher came and we have taken them for the school. No, we have chosen the faculty after taking their demonstration classes and after talking to them. There was a proper interview. That is why till that we were not satisfied. We have not taken them. And from whom we are satisfied? They are working here. Ma'am, we have seen different institutions providing education to the students. If we talk about the moral education, how do you prepare students, how do you motivate students for the moral education? Yeah, we have kept a different timings for giving the moral education. Early morning when they used to come from the prayer, always they will have a conversation class. During that class, our teachers are teaching them moral education, because the moral education is too important for them. Why? Because they should know the values, they should know the moral etiquettes, ethics, everything you should know. So that is why that is the first preference we are giving them moral education also. Ma'am, as you know, the area is the rural area and the students are usually traveling to Srinagar for good education. What is your message for those parents who are sending their wards to far away places? What is your message for those parents? Yeah, I can assure them that their children are very safe and they are studying in a proper way.
सो दे कैन सी द रिजल्ट वेन एवर रिजल्ट इज कमिंग. इट्स नॉट लाइक दैट कि द ओवरऑल डेवलपमेंट ऑफ द चिल्ड्रन दे विल गेट हियर. इस स्कूल की जो फैकल्टी है वो ज़्यादातर बाहर से ही है, लेकिन यहाँ पे जो लोकल फैकल्टी मेंबर्स हैं हमारे साथ इस टाइम बात करने के लिए मौजूद है. मैम सबसे पहले आपसे नाम जाना चाहिए. मैम हमें बताइए जो यहाँ पे जो लोकल स्कूल्स है और ये जो यहाँ पे डून इंटरनेशनल स्कूल है, तो क्या डिफरेंस आपको देखने को मिलता है स्कूल में? लॉट ऑफ डिफरेंस, बहुत सारी डिफरेंस है यहाँ पे, क्योंकि एज कम्पेयर टू अदर स्कूल्स मैंने काम भी किया है बहुत स्कूल्स में, लेकिन इस डून में मुझे आसमान और ज़मीन का फ़र्क लगा. क्योंकि पहले ही आप देखो लोकेलिटी कितनी है, जो कि एक बच्चे को चाहिए एक काम एंड कूल एटमोसफेयर है यहाँ पे. और अगर हम देखेंगे इट्स नॉट ए स्कूल, इट्स मोर देन इट्स ए हेल्थ रिसोर्ट प्लेस. अगर हम देखेंगे बच्चे को बच्चे को पहले चाहिए एक हेल्थ रिसोर्ट, इसलिए क्योंकि बच्चे को कामनेस चाहिए, बच्चे को कूल एनवायरनमेंट चाहिए, और उसको यहाँ पे पूरी शांति के साथ वो पढ़ेगा. बिजी रोड्स इसको नहीं है यहाँ पे, कुछ भी नहीं वैसा माहौल है यहाँ पे. बच्चा सुबह आया और सेफ प्लेस है, नो वरी. पेरेंट्स को भी वरी नहीं करना है, पेरेंट्स को भी वरी नहीं करना है. या हम देखेंगे टीचर्स उनके लिए भी बेस्ट प्लेस है यहाँ पे. खुश अच्छा लगता है यहाँ पे काम करना. मोस्ट प्रोबेबली मैं अपना कहूँगी मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ पे काम करते हुए. जहाँ तक कि मेरी एक्सपीरियंस है, बहुत सारे स्कूल्स में मैंने काम किया है, फॉर मोर देन 3-4 years मैंने काम किया है, लेकिन यहाँ पे मुझे बहुत अच्छा लगा. मैनेजमेंट की दे आर वेरी कोऑपरेटिव, और सब कुछ प्रिंसिपल मैम शी इज़ वेरी कोऑपरेटिव. ईच एंड एवरी सेक्टर अगर हम देखेंगे जो कि स्कूल के लिए बेहतर होता है, वो सब कुछ यहाँ पे बहुत अच्छा है. हमारे साथ और एक यहाँ पे लोकल फैकल्टी मेम्बर जो है मौजूद है, इनसे बात करने की कोशिश करेंगे. मैम सबसे पहले आपका नाम जानना चाहेंगे. सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सादिया है. मैम हमें इस स्कूल के बारे में बताइए जो यहाँ पे जो लोकल ऑलरेडी स्कूल्स जो है एस्टैब्लिश्ड स्कूल्स है यहाँ पे, जो ये नई ब्रांच यहाँ पे खुली है और देखते ही देखते इसे बहुत ज़्यादा जो है मकबूलियत हासिल की, तो क्या डिफरेंट है यहाँ पे बाकी स्कूल्स में? जी यहाँ पे मुझे सबसे जो बहुत एक चीज़ अलग लगी मैं आपको कहूँगी कि क्लास की जो स्ट्रेंथ है वो अप्रोप्रिएट है, एज़ पर CBSE नॉर्म्स जो होना चाहिए बिल्कुल वैसा ही है. क्लास की स्ट्रेंथ वैसी, और उससे आपको फ़ायदा क्या मिलता है कि बच्चे जो है स्टूडेंट्स जो है उनको प्रॉपर अटेंशन मिलता है, इंडिविजुअल अटेंशन जिसे हम कहते हैं वो बच्चे को मिलता है. यहाँ पे एक खास चीज़ स्पेशल लेवल से दैट एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग है. बच्चा जो देख के याद रखता है ना, वो पढ़ के याद नहीं रखता है. रखता है नो डाउट, बट एक्टिविटी बेस्ड लर्निंग से क्या होता है, बच्चे को ज्यादा याद रहता है. मैम क्या आपको लगता है कि ये स्कूल जो है एक एक्टिव रोल प्ले कर सकता है, जो यहाँ पे बच्चे जो है एक्सपोजर से जो लैग करते हैं, इनका जो एक्सपोजर लैग करता है, तो इस स्कूल से जो है एक उनको जो है एक नया लेवल ऑफ एक्सपोजर मिल सकता है? या ऑब्वियसली यू कैन सी दैट हियर दे गेट इंटरनेशनल एक्सपोजर. तो अभी इस स्कूल को अभी एस्टैब्लिश हुए उतना टाइम नहीं हुआ है, तो काफ़ी आपने देखा है कि स्कूल का रोल भी बढ़ रहा है, टीचर्स भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, इवन एडमिनिस्ट्रेशन इज़ गिविंग देयर बेस्ट, एंड ऑब्वियसली दे आर गेटिंग इंटरनेशनल लेवल ऑफ एक्सपोजर हियर. हमारे साथ और एक फैकल्टी मेंबर जो है जो जिनका ताल्लुक बाहर की रियासत से है. मैम सबसे पहले आपका नाम जानना चाहेंगे. जी मेरा नाम सैयदा बेनज़ीर अहमद है. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. मैम आपने जो है बाहर के स्कूलों में भी जो है काम किया है, तो यहाँ पे आपने काम किया, तो क्या आपको लगता है कि यहाँ के बच्चों में जो है टैलेंट है? जी, बट द प्रॉब्लम क्या है कि यहाँ पे उनको उस लेवल की एक्सपोजर नहीं मिलती थी. बट अल्लाह का शुक्र है कि ये हमारा स्कूल खुला है नया डून इंटरनेशनल स्कूल, जहाँ पे मैं बोलूँगी इंटरनेशनल लेवल की एक्सपोजर, इंटरनेशनल लेवल के एक्टिविटीज़ हम करवा रहे हैं, जिससे बच्चों की ओवरऑल डेवलपमेंट हो रही है, होलिस्टिक डेवलपमेंट हो रही है. वो कोकरिकुलर एक्टिविटीज़, एकेडमिक्स, करिकुलर एक्टिविटीज़, हर चीज़ में आप देखोगे हमारे बच्चे पार्टिसिपेट कर रहे हैं और उनकी टैलेंट बाहर आ रही है. मैम अगर बात करें तो आप बच्चे को जो है कैसे मॉनिटर करते हैं, उसका जो रोल है क्लास में वो कैसे मॉनिटर करते हैं? देखिए सर, हम सिर्फ एकेडमिक बेसिस पे के ऊपर उनकी परफॉर्मेंस को जज नहीं करते. हम देखते हैं कि वो कितने एक्टिवली हर चीज़ में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, चाहे वो डांस हो, चाहे वो पब्लिक स्पीकिंग हो, या फिर क्राफ्ट वर्क हो. हर चीज़ में हम उनको मॉनिटर करते हैं, उन्हें हम बताते हैं कि इसमें ये कमी है, इसमें आपको इस तरह से करना है, आगे क्या आपको आगे इसमें सुधार करना है, कैसे आपको अपने टैलेंट को और ज़्यादा अच्छा बनाना है. इसके लिए हमारे हर एक सब्जेक्ट के लिए, को करिकुलर एक्टिविटीज़ के लिए स्पेशलाइज्ड टीचर्स हैं, तो वो उनको अकॉर्डिंगली गाइड करते हैं और हम इन सब बेसिस पे उनको जज करते हैं.
करते हैं मॉनिटर। लास्ट में आपसे जानना चाहेंगी कि क्या आपको, मैं यहाँ पे लास्ट में करना चाहूंगी कि हर एक क्लास में आपने देखा होगा, हर एक स्कूल में देयर आर अबो एवरेज स्टूडेंट्स, बिलो एवरेज स्टूडेंट्स एंड वी कैन से टॉपर्स एज वेल। तो उसी हिसाब से हर एक बच्चे को अटेंशन मिलता है। इट्स नॉट लाइक मेरी क्लास में देयर इज अ टॉपर, देयर आर अबो एवरेज स्टूडेंट्स, तो मैं स्टैंडर्ड उतना ही हाई रखूंगी। नो, आई विल स्टूप टू बिलो एवरेज स्टूडेंट्स आल्सो। मैम, क्या आपको लगता है कि जो एक बच्चे की करियर में जो है सबसे अहम रोल जो है स्कूल का होता है, कितना इंपॉर्टेंट समझती है कि आप एक स्कूल जो है बेहतर स्कूल हो? जी, एक स्कूलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे के लिए, दैट टू इन दिस एरा। बच्चे के लिए स्कूलिंग बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा। सी, आज सब पेरेंट्स दे आर एजुकेटेड, दे कैन गिव एजुकेशन टू देयर चिल्ड्रन एट होम, बट स्कूल प्लेज अ वाइटल रोल, नॉट ओनली इन एजुकेशन बट इन द ओवरऑल अपब्रिंगिंग, ओवरऑल डेवलपमेंट आई कैन से।